Good morning, everyone. Okay. So I disabled the waiting room. Students will join as per the. Okay. So today I think we have to start the chapter Fearless Fighter, where we are going to read a story of a girl, physically challenged, or you can say physically disabled child, whose name is Janki, and we will see how fearless and how determined. See, when I have started this unit, I told you this, that in all the stories, we will read only about the determination skills, and that how eager, how we are determined to achieve of the life, the aim of our life. If we are determined, Good morning, ma'am. So sweet of everyone that जितनी बार क्लास डिस्कनेक्ट हुआ उतनी बार मुझे गुड मॉर्निंग विश करोगे. That's so sweet of you. Thank you so much. I always welcome the good wishes. Okay. So I don't know when I got disconnected. मुझे नहीं मालूम मैं कब disconnect हो गई. I was fluently speaking about Janki's and her determination, and suddenly I got to know आप तो पहले ही disconnect हो चुके हो. Anyways, I will not waste more. ज़्यादा time नहीं व्यर्थ करूँगी मैं. Let's see if I am able to share the screen. So open the chapter Fearless Fighters, boys and girls. So this is your story. The Fearless Fighter. See, we'll have reading sessions while we are having revisions. Now, till now, my prime motive is to complete your syllabus. So I'm not going to give you opportunity right now. I will give, but abhi nahi. And we'll start. I'm going to explain the chapter right now. Janki felt her mouth. As I told you yesterday, that if you notice the picture, there is a girl who is physically challenged, who is disabled from her legs, I hope. And as you can see here, you know, so she is a physically disabled child. But she definitely, the introductory line used to explain us, jaise aap dekhoge, जानकी फेल्ट हर माउथ गोइंग ड्राई. जानकी का मुंह सूख रहा था. हमारे जनरली जब हम नर्वस होते हैं किसी चीज के लिए तो क्या होता है ना, वी फील, हमें बहुत कभी किसी को वोमिट होती है, किसी को वॉशरूम कॉल ज्यादा होता है, पसीना, वीज टू स्वेट, है ना, प्यास ज्यादा लगती है जब हम ज्यादा परेशान होते हैं. आरोही, अभी ये क्या हो रहा है? वॉट इज दिस? She tried not to look nervous as she faced the officials of the English Channel Swimming Association. How good. Now you will notice that she is in front of an interview board. That is off. Am I audible, students? Or you all have gone disconnected again? Ashutosh, unmute karo apne aap ko. Ashu? रोशनी, अपने आप को अनम्यूट रखोगी बेटा? ठीक है, अनम्यूट रखोगी, बट थोड़ा ये देख के रखोगी कि आवाज yes, नहीं, आप आवाज नहीं करोगी तब तक नहीं जब तक मैं ना बोलूं, ठीक है? मुझे डिस्कनेक्ट हो जाते हो और मुझे आप भी, मैं डिस्कनेक्ट हो जाती हूँ. हैपन बिकॉज नाउ सारे क्लासेस शुरू हो गए है ना. रोशनी, ये आवाजें आएंगी तो प्लीज म्यूट ही रहो तुम. फिर अगर ये आवाज आने वाली है तो म्यूट रखो अपने आप को. अश्विनी, तुमको अनम्यूट करो, बट आवाज नहीं आनी चाहिए. तो नाउ यू कैन सी दैट जानकी इज फ्रंट ऑफ अर एसोसिएशन हु इज गोइंग टू टेक इन द इंटरव्यू ऑफ हर्स, एंड यू गॉट टू नो दैट नाउ जानकी इज अ स्विमर. Channel Swimming Association, the name of the association was English Channel Swimming Association. How could she swim the channel? Kisi ko bhi aashchar lagega. The girl who is not able to walk properly and she is in front of swimming
एसोसिएशन फॉर स्विमिंग द चैनल, द इंग्लिश चैनल, तो हर ये जो इंटरव्यू बोर्ड में जो लोग बैठे थे इनके दिमाग में ये बात थी कि ये कैसे स्विम कर सकती है. दे वर शॉक्ड टू सी अ फिजिकली चैलेंज्ड गर्ल हु हैड कम ऑल द वे फ्रॉम इंडिया टू इंग्लैंड टू पार्टिसिपेट इन एन इवेंट वेयर शी वुड नीड ऑल हर स्ट्रेंथ. आप लोगों को पता है ना, जो लोग भी स्विमिंग में इंटरेस्टेड हो या नहीं करते हो तो भी आप लोगों ने देखा होगा कि स्विमिंग में होल बॉडी स्ट्रेंथ का यूज होता है. तो द पर्सन्स हु वर टेकिंग द इंटरव्यू दे वर शॉक्ड कि ये लड़की इंडिया से इंग्लैंड आई है इस इवेंट में पार्टिसिपेट करने के लिए एंड शी इज नॉट इवन एबल टू स्टैंड ऑन हर लेग्स प्रॉपरली. हाउ शी इज गोइंग टू यूज हर बॉडी स्ट्रेंथ and how could she achieve it being a polio patient. ab ye iske physically disabled hone ka reason dekho kya hai, she is a polio patient. Janki had been attacked by polio when she was 2 years old. abhi to generally bachcho ko vaccine pad rahi hoti hai lekin jab logo mein itni literacy nahi thi, they were not aware of the fact, to bahut ye कुछ बच्चे इससे सफर कर जाते थे. तो जानकी भी उन्हीं में एक थी. उसे जब वो शी वाज ऑफ 2 इयर्स ओल्ड शी वाज अटैक्ड बाय पोलियो. एज अ रिजल्ट हर लेग मसल्स हैड बिकम सो वीक दैट शी कुड नॉट यूज हर लेग्स एट ऑल. हूएवर विश टू स्विम द चैनल हैज टू फुलफिल टू कंडीशन बट स्टिल शी वाज इन फ्रंट ऑफ द इंटरव्यू बोर्ड सो द बोर्ड मेंबर्स हैव टू आस्क सम क्वेश्चंस. So, उनको उन्होंने उनसे पूछा कि जो लोग भी इस इवेंट में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं उनको दो शर्तें पूरी करनी होती है. व्हाट वर देयर, वन ऑफ द मेंबर्स ट्राइड टू एक्सप्लेन जानकी. यस, सेड अ कॉन्फिडेंट जानकी. जानकी इफ इट इज अ नाउन देन कॉन्फिडेंट इज अ एडजेक्टिव, है ना, बिकॉज इट इज एक्सप्रेसिंग द क्वालिटी ऑफ जानकी. कॉन्फिडेंट यानी she was determined that she is going to be participate in this event. kar legi. I have been informed that if I wish to participate in this event I should be able to spend 10 hours continuously in the water. 10 ghante tak lagatar pani mein mujhe rehna padega agar mujhe is event mein participate karna hai to. I should be able to spend 10 hours continuously in the water. And she said, ki main mujhe bataya gaya tha aur main ye kar sakti hu. And I should be able to swim in the high sea for long hours without a break. Bina kisi break ke mujhe laga tha. Ab samudra mein jaake, ab English Channel mein jaake, ho sakta jab tak kinare na mile, she has to swim continuously. That can take a long hours. लंबे समय तक उसको स्विमिंग करना पड़े. तो इस दो बातों का ध्यान किसी भी पार्टिसिपेंट को रखना था जो उस इवेंट में पार्टिसिपेट करना चाहते थे. And she know that. Do you think you can qualify for the event? जानकी से पूछा गया, आपको लगता है कि आप क्वालिफाई कर जाओगे इस इवेंट के लिए? Here I must certificate. She provided her achievements. उसने अपने certificates दिखाए. Janki said, handing over the certificate she had earned during 4 years of training. She is a trained swimmer. ऐसे नहीं हो रहा है ना? She is a trained swimmer. She provided all his certificates जो उसको eligible बनाते थे उस event में participate करने के लिए. She had earned during 4 years of training. ये नहीं था कि आज नींद खुला, आज सपना देखा और वो चली गई. नहीं, she prepared herself, she trained herself for 4 years and then she participated. है ना? I trained myself by swimming 20 kilometers upstream every day for 3 weeks in the Arabian Sea. Arabian Sea is an ocean. आप पता है, सब लोगों को पता है, it's an ocean. है ना? और इसमें इसने लगातार कितने आवर्स तक कि हर रोज करती थी स्विमिंग. आई ट्रेन माई सेल्फ बाई स्विमिंग 20 किलोमीटर, लगातार 20 किलोमीटर तक स्विमिंग करती थी 3 हफ्तों तक अरेबियन सी में. दैट्स अ लॉट ऑफ करेज, सेड वन ऑफ द एसोसिएशन मेंबर आदित्यनाथ सिंह. फोकस फोकस हियर, क्वेश्चन आंसर है इससे रिलेटेड. That's not all. Janki smiled.
उसने कहा यही नहीं, माई सर्टिफिकेट विल ऑल्सो शो यू दैट आई कैन स्विम फॉर 10 आवर्स कंटिन्यूअसली. मुझे तो पानी में अगर कोई डाल भी 2 मिनट के लिए डाल देगा तो मेरा तो दम घुटना शुरू हो जाएगा. अरे बाप रे, है ना. कभी कभी व्हेन वी आर चाइल्ड, जब हम बच्चे थे तो किसी किसी स्पेशल ओकेजंस में हमें गंगा नहाना होता था, है ना. वी कम फ्रॉम अ ब्राह्मण फैमिली, तो वहाँ ऐसा कुछ होता था. एंड अगर वहाँ लगातार माँ या बाबा या पापा कोई भी अगर लगातार पानी में डुबकी भी लगाना पड़ जाए तो लगता था कि बस गए, है ना, अब तो गए. बट यहाँ अ गर्ल हु इज फिजिकली चैलेंज्ड, शी इज हैविंग पोलियो इन हर लेग बट शी वॉज डूइंग, सी हाउ मच हार्ड वर्क शी हैज गिवन टू हर एम. ऐसे ही नहीं उसने ये सारी चीजें अचीव की होंगी, कितना हार्ड वर्क पे किया होगा तब जाके उसको ये एबिलिटी अपने आप में उसने हासिल की होगी, है ना. कितना हार्ड वर्क, सिर्फ सोच लिया और बैठ के कह रहे हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता है. उसके लिए मेहनत करना पड़ता है, डेडिकेशन करना पड़ता है. अब ये अगर जानकी अगर ये सोच के बैठ जाती कि वो भगवान चाहेंगे तो मैं स्विम कर लूंगी, मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, मैं चलने लगूंगी तब ये करूंगी, तो शी वॉज नॉट राइट नाउ इन फ्रंट ऑफ दिस इंटरव्यू बोर्ड, है ना. इफ शी हैज डिसाइडेड, इफ शी डिटरमाइंड, शी हैज डन अ लॉट ऑफ हार्ड वर्क विथ ग्रेट पेशेंस एंड ऑनेस्ट एफर्ट, है ना. शी रिक्वायर्ड फॉर अचीविंग दिस अ ग्रेट डेडिकेशन, यू कैन से पूरे सच्चे मन से इसने मेहनत की होगी, लगातार कोशिश की होगी. सोचो कितनी चोटें आई होगी, कितनी बार ये गिरी होगी, क्योंकि तो सीधा अपने पैर पे खड़ी भी नहीं हो पा रही. अब पानी में आप जनरल आप और हम भी जाके खड़े हो जाते हैं ना, तो वेव्स जो वाटर वेव्स होती हैं, तो हम सिंपल एक नदी या पोखर की बात कर रही हूँ. मैं कभी ओशियंस में नहीं गई, मैं कभी सी में नहीं गई. आप जनरल किसी छोटे से नदी में अगर गए होंगे या किसी छोटा पोखर पॉन्ड वगैरह में भी गए होंगे ना, तो वहां भी पानी में जाने के बाद आपको ना लगेगा जैसे पानी आपको पुश कर रहा है. ये तब जब आप प्रॉपरली खड़े हो सकते हैं. थिंक अबाउट दिस गर्ल, सोचो कितना डिटर्मिनेशन इसके पास होगा कि इसने सारे प्रॉब्लम्स को एक साइड किया, है ना. शी केप्ट हर ऑल प्रॉब्लम्स असाइड एंड देन पानी धक्का मार रहा है, पैर में कुछ काट रहा हूँ, डेफिनेटली सीवीड्स आके चिपकते होंगे. स्विमिंग कर रही होगी तो नाक में पानी जाता होगा, सॉल्टी वाटर करता होगा, लेकिन एवरीथिंग शी डिडंट केयर एंड शी प्रैक्टिस एंड देन शी वाज हियर. आई ट्रेन माय सेल्फ स्विमिंग 20 किलोमीटर अपस्ट्रीम एवरी डे फॉर 3 वीक्स इन द अरेबियन सी. That's a lot of courage, said one of the association members. That's not all. Janki smiled. My certificates will also show you that I can swim for 10 hours continuously. All the officials of English Channel Association were impressed. Finally, they had to give her permission to swim. Well, congratulations, Janki. You can swim the channel. Thank you, said a beaming Janki. Although इसके अचीवमेंट्स को देख के, इसके हार्डवर्क को देख के सारा एसोसिएशन जो बैठा हुआ था इंटरव्यू लेने के लिए, they were so much impressed that they allowed her, they got selected, they selected her for taking part and allowed her to participate in that particular event. Well, congratulations, Janki, you can swim the channel. Thank you, said a beaming Janki. बहुत खुश थी, है ना. Although Janki had wanted to make a solo attempt, वो solo का मतलब होता है individual, अकेले, है ना? वो चाहती थी कि उसको अकेले मूव करे, but ऐसा नहीं हो पा रहा. उसको she could not do so because the special board needed to accompany her for her safety. हर event के कुछ rules and regulations होते हैं, तो एक board इसको follow करने वाला था, इसको company देने वाला था, इसकी safety के लिए. So it was decided that she would be a part of a relay team. Relay team, अगर relay रेस देखा होगा आप लोगों ने, जैसे कि 4-5 लोग होते हैं, है ना? और they used to have a what that's called that bulb or something like that. और वो पास करते हैं. चारों मान लो अगर 4 लोगों की टीम है,
तो चारों का फिक्स्ड डिस्टेंस होता है, वो वहां एक पहला वाला जब वो अपना डिस्टेंस कवर करता है देन इट पास द टर्न टू द नेक्स्ट पार्टनर, ऐसे करके वो पूरा किया। तो इसको भी एक रिले टीम का हिस्सा बनाया गया। ओके, पार्ट ऑफ अ रिले टीम दैट हैड मेनली अमेरिकन स्विमर, उस टीम में सबके सब अमेरिकन स्विमर्स थे एक्सेप्ट जानकी। July 28, 1992 अराइव, वेरी इंपॉर्टेंट डे, एंड व्हाट हैपेंड दिस डे, इट वाज द डे दैट क्रिएटेड हिस्ट्री फॉर जानकी, इट वाज द डे टू फुलफिल हर लाइफ एम्बिशन, लक्ष्य को बोलते हैं एम, है ना, गोल, हर एम्बिशन टू स्विम द इंग्लिश चैनल। जानकी कुड बी, सॉरी वन सेकेंड, जानकी कुड हार्डली ब्रीथ बिकॉज ऑफ एक्साइटमेंट, इतनी एक्साइटेड थी, जैसे आप लोगों ने ऐसे बहुत लोगों ने स्टेज परफॉर्मेंसेस दिए होंगे, तो जब स्टेज परफॉर्मेंस होने वाला होता है ना तो वी गॉट वेरी एक्साइटेड, लगता है अब कब जा कब मेरा नंबर आएगा, या सपोज कोई ऐसा फंक्शन ऑर्गेनाइज किया गया जहां आपको अवार्ड मिलने वाला है एंड आपको सर्टिफिकेट लेने के लिए जाना है, इमेजिन, तो आप कितने एक्साइटेड हो जाते हो कि अब मेरा नाम आने वाला है ना, नाउ माई इट्स नाउ माई टर्न, मेरा नाम कब आएगा। So at the same time, she was having so much excitement because she has done lot of work. She has done lot of hard work for achieving this. Kartik, hamesha neend aati hai aapko mere class mein. I'm sad. And the ocean seemed more challenging than ever before. Now, ye itni excited thi kyunki लाइफ में क्या होता है ना बच्चों, जब कोई चीज आप बहुत ईगर होते हो पाने के लिए, और अगर आपके पास कुछ कमी होती है ना, तो अगर और लोग आसपास के लोग अगर आपको फील कराते हैं तो क्या होता है ना, कुछ लोग उसको निगेटिव में लेते हैं, सम लोग शुड वो एक इंफीरियर, जनरली ये होता है कि अगर कोई कमी हो और पीपल अगर उसको बार बार पॉइंट आउट करे तो वो क्या होता है ना, धीरे धीरे एक इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स डेवलप होना शुरू हो जाता है। बट जानकी, ऑब्वियसली जानकी को भी उनकी डिसेबिलिटी के लिए बार बार पॉइंट आउट करता हुआ, तो शी हैज मोटिवेटेड, वो अपने आप को वो कॉम्प्लेक्स में नहीं गई, शी डिडंट फील इनफीरियर, उसने उस चीज को एक पॉजिटिव सेंस में लिया और शी डन हार्ड वर्क, नाउ शी वाज रेडी टू प्रूव दैट शी कैन डू ऑल द थिंग्स व्हिच अ नॉर्मल पर्सन कैन डू, तो शी वाज वेरी एक्साइटेड, एंड एट दैट टाइम वो जो सी वेव्स थे, सी वॉटर था, वो उनको और चैलेंज कर रहा था कि आओ मुझ पे ओवरकम करके दिखलाओ। The ocean seemed more challenging than ever before, but nothing would shake Janki's determination. लोग जितना चैलेंज करते हैं ना, तो अगर आप पॉजिटिव वे में अगर लोग उस क्रिटिसिज्म को चैलेंजेस को और को पुश करता है लाइफ में सक्सेस के लिए, अच्छा इसने मुझे गलत कहा, मैं इसको सही करके दिखाऊंगा और मैं अच्छा बन के दिखाऊंगा, ये सही तरीका होता है। बहुत लोग होता है ना कि अगर किसी ने आपकी गलती बता दी तो आप उसको गुस्सा मानते हो, मुंह फुला रहे, मुझे बुरा बोला, लेकिन कुछ लोग ये सोचते हैं अगर आपको लाइफ में आगे बढ़ना है, टेक योर क्रिटिसिजम्स इन पॉजिटिव वे, अपनी आपकी कमी अगर किसी ने बताई तो मानो कि वो आपका सच्चा दोस्त है, ठीक है, क्योंकि हर एक, यस अश्विनी, मैं गलती से म्यूट हो गया था, उत्सव का कॉल आ रहा था। व्हाट हैपेंड टू उत्सव, उसको क्या हो गया, नहीं हो रहा है ऐसा तो मुझे दिख नहीं रहा कोई, मैंने तो वेटिंग रूम डिसेबल्ड कर रखा है। ओके, सो एनीवेज, तो मैं ये बोल रही थी कि टेक योर क्रिटिसिज्म, अगर आपकी गलतियां कोई बता रहा है ना तो ही इज योर बेस्ट फ्रेंड, मान के चलो अगर आगे बढ़ना है तो अपनी कमियों को कभी छिपाना नहीं बल्कि उस पर वर्क करना चाहिए। तो जानकी नोज हर डिसेबिलिटी, उसको पता था कि उसके शरीर की एक कमी है, नाउ व्हाट टू डू, या तो उसको वो भाग्य के भरोसे कि मेरे साथ ये हो गया, वो करते वो रोती रहती है ना, भगवान को कोसती रहती, भाग्य को कोसती रहती, दो ही चीजें हो सकती थी ना, या तो वो रोती कोसती और भगवान के का वेट करती कि जब भगवान चाहेंगे या जब भाग्य चाहेगा मेरे साथ अच्छा होना वो हो जाएगा, या तो वो दूसरा ऑप्शन लेती जहां वो हार्ड वर्क करती, अपना डिटर्मिनेशन फिक्स करती, अपना गोल फिक्स करती और अपने आप को उसके लिए प्रिपेयर करती। व्हाट जानकी हैज ऑप्टेड, शी ऑप्टेड द सेकंड वन,
she decided that she will prepare herself for her destiny. अपने फ्यूचर अपने करियर को वो फिक्स करेगी थ्रू हर हार्ड वर्क है ना. शी वॉज कुछ भी शी एट दैट डे व्हेन शी वॉज इन फ्रंट ऑफ इंग्लिश चैनल वहां उसको कुछ भी हिलाने उसको सब कुछ बहुत ज्यादा चैलेंजिंग लग रहा था. बट ये नहीं था कि वो उसके डर से उसको छोड़ना था, वो उसको और ओवरकम करने के लिए पुश कर रहा था कि अच्छा चैलेंजिंग है इसको मैं तो करके ही रहूंगी. Nothing can shake Janki's determination to win. Her heart was beating uncontrollably. मतलब बहुत तेजी से धड़क रहा था उसका हार्ट. She could see her teammates swimming closer towards her. वो देख रही थी कि जो पार्टनर उसको अब जहां से उसको ले जाना है आगे वो उसका टीममेट उसके पास आ रहा है. Within seconds it would be her turn to swim. What if my determination fails? हर तरह के थॉट्स आने लगते हैं. अगर मैं नहीं कर पाई तो what if I can't swim? अगर मैं नहीं तैर पाई तो जानकी put aside these thoughts and tried to concentrate on the event. सब कुछ उसने साइड में रखा and she decided let's face it. है ना, अपने डर से भागने से बेटर है उसको फेस कर. Let's face it. Janki put aside these thoughts and tried to concentrate on the event. She decided that she will not think about these things. She will focus on the event. Before she realized, Janki was swimming in the channel. She could hardly believe it, but she had a tough fight ahead. उसने तैरना शुरू कर दिया था. Most of her energy was taken up by the waves that kept moving her legs sideways. पैरों में जान नहीं थी ना, पोलियो की वजह से इनका जो मसल था that was not so much strong. तो आसानी से जो समुद्र में तो लहरें आप देखते हो ना टीवी वगैरह में कितने हाई टाइड वेव्स होते हैं, तो इनको ऑब्वियसली धकेल दे रहे थे. बट स्टिल शी वॉज देयर, शी डिडंट गिव इन, गिव अप. उसने गिव नहीं किया, गिव अप नहीं किया. Her energy was taken up by the waves that keep moving her legs sideways and the channel water that was very cold. बहुत ठंड था और ठंड में तो ऐसे भी हाथ पर काम करना बंद कर जाते हैं. सोचो कितना एडवर्स कंडीशन था जानकी के लिए. The water was so salty that every time it entered my mouth, it made me feel sick. Recalled जानकी, जानकी याद कर रही थी कि जितनी बार इसके मुंह में पानी जाता था तो इतना वो सॉल्टी होता है कि उल्टियां जैसी इसको हो रही थी. शी वॉज नॉट फीलिंग गुड. द सीवीड्स एंड जेलीफिश केप्ट स्टिकिंग टू माय बॉडी एंड मेड मी एक्सट्रीमली अनकंफर्टेबल. उसको अनकंफर्टेबल फील हो रहा था. बट ऑल द प्रॉब्लम्स इन द सी वेयर फॉरगॉटन एज शी स्वम टू विक्ट्री. जैसे ही इसने सब कुछ एक दिमाग से देखो, डर या किसी चीज का नर्वसनेस जो होता है वो यहाँ का काम होता है. चोट, रोना धोना, जो भी सुख दुख वाली सारी फीलिंग को गवर्न हमारा ब्रेन ही करता है. यहाँ आपने सोच गया कि नथिंग विल हैपन, देन डेफिनेटली नथिंग विल हैपन. ये अपने आप आपको पुश करेगा. इट विल, ये अपने आप आपको हिम्मत देगा कि नहीं चलो फेस इट, डू इट, नथिंग विल हैपन. पुश करता है ब्रेन. यहाँ से अगर हार मान ली तो आप कुछ भी कर लो, सब कुछ निगेटिव ही हो जाएगा, नहीं होगा. यहाँ से अपने आप को मेंटली स्ट्रॉन्ग बनाइए, मेंटली स्टेबल बनाइए, मेंटली काम बनाइए एंड दैट विल, आप देखोगे कि दैट विल हेल्प यू एवरी टाइम. ओके, बट ऑल द प्रॉब्लम्स इन द सी वेयर फॉरगॉटन एज शी स्वम टू विक्ट्री. लेकिन जब ये सोच कि मुझे जीतना है और जीत के लिए ही शी वॉज स्विमिंग, सब कुछ प्रॉब्लम्स जो था उसके लिए वो छोटा लग रहा था. शी वॉन्टेड टू फॉरगेट एवरीथिंग. A strange sense of fulfillment and undying spirit of achievement had overtaken all the difficulties. जीतने की ललक है ना, जो उसमें स्पिरिट था फाइटर स्पिरिट उसको एनहांस कर दिया था, उसको बढ़ा दिया था. एंड शी वॉन्टेड टू ओवरकम ऑल दीज थिंग्स. जानकी स्विम फॉर 2.5 hours इन द चैनल, हैड गिवन द वर्ल्ड an outstanding example of courage and determination. Being a physically disabled child, she was swimming in the English Channel continuously for 2.5 hours.
जो कि सबके लिए सबको लग रहा था दैट इट वॉज अ वेरी बिग डील है ना. शी प्रेजेंटेड एन एग्जाम्पल ऑफ अ ग्रेट करेज एंड डिटर्मिनेशन. जानकी लैटर रिमार्क, वन कैन ओवरकम ऑल द ऑब्स्टेकल्स. ऑब्स्टेकल्स बोलते हैं हम बाधाओं को, हर्डल्स को, बाय हार्ड वर्क. जिंदगी की किसी भी बाधा को हम ओवरकम कर सकते हैं, खत्म कर सकते हैं. किससे? मेहनत से, डिटर्मिनेशन से, अपने आप में सेल्फ रियलाइज, मतलब आप अपने आप में भरोसा रखें है ना. कोई कुछ बोल दिया तो डर गए है ना, ऐसा नहीं. अपने ऊपर भरोसा रख के, कॉन्फिडेंस रख के है ना, आप लाइफ में कुछ भी अचीव कर सकते हो, किसी भी मुश्किल को सॉल्व कर सकते. सो डिड शी फाइट अगेंस्ट हर लिमिटेशंस एंड वन द बैटल एंड शी हैज डन द सेम. जानकी हैज डन द सेम एंड दिस शोज हर स्पिरिट ऑफ बीइंग फियरलेस. और यही था जो उसको उसके लक्ष्य तक पहुंचाया. तो आई वुड लाइक टू सजेस्ट एवरी वन ऑफ यू दैट कीप faith on yourself. अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखिए, अपने ऊपर भरोसा रखिए एंड अकॉर्डिंग टू दैट स्टार्ट वर्किंग है ना. उसके हिसाब से आप हार्डवर्क करिए, मेहनत करिए. लाइफ में कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपको नहीं मिल सकता. ठीक है बच्चों, अगर ना अभी इस चैप्टर में किसी को कोई प्रॉब्लम है तो हैंड रेज करो, अदरवाइज हम लोग बैक एक्सरसाइज शुरू करेंगे. आई एम वेटिंग फॉर ओके रितिका. Well, yeah. Done, Ritika. Is it okay? Okay. Nobody wants to discuss anything. So I'm moving to the question answers or the back exercise. So this is. What is this? नीचे लेके जाना पड़ेगा. सो जानकी प्रैक्टिस स्विमिंग 20 किलोमीटर्स एवरी. व्हाट हैपेंड? रिधिमा सिंह रेज्ड हर हैंड. क्या हो गया रिधिमा? रिधिमा नाम आ गया. हम आंसर बता अलग रहे हैंड रेज किया था. हैंड रेज मैंने कहा था, अगर आपको कुछ पूछना. हैंड रेज क्यों किया? मैम आंसर बताने के लिए हैंड रेज किया था. आंसर बताने के लिए अभी तो शुरू नहीं किया बेटा. अच्छा ठीक है, म्यूट रखो अपने आप को. जानकी प्रैक्टिस स्विमिंग 20 किलोमीटर एवरी डे इन अरेबियन सी. अरेबियन सी अरेबियन सी अरेबियन सी अरेबियन सी. जानकी स्विम इन द चैनल फॉर कितने देर तक? टू एंड अ हाफ. सो डू दिस वन. टू एंड अ हाफ. Channel fishes were shocked to see Janki because she was a handicapped girl. While swimming in the channel, Janki faced a lot of difficulties. They were due to cold and salty water, sea jellyfish. The correct answer will be both the above. सारी परेशानियां उसको यहाँ मिली थी, है ना? Yes, ma'am. Now, next. True false. Write T for true and F for false statements. The words. Janki was not allowed to make a solo attempt in the channel. It is a true statement. So write down true. I'm only writing T, capital T. ही लिखना ही है. सो इट इज टी. जानकी's टीममेट्स वर इंडियन. नो दे वर अमेरिकन्स. करेक्ट. जानकी डिड नॉट नीड मच ट्रेनिंग टू फुलफिल द कंडीशंस. नो शी हैड डन अ लॉट ऑफ ट्रेनिंग.
the officials of English Channel Association were not much impressed with Janki's confidence. No, they were very much impressed. So, no, it's not true. It's false. They were impressed. Now, all the Janki's ambition was to swim alone in the English Channel. Yes, it is true. She wanted to make a solo attempt. Solo attempt karna tha, but for her safety, it was not allowed. All the difficulties Janki faced while swimming in the channel were forgotten as she swam to victory. It is a true statement. So do it as true. Now, Janki believed in luck and did not want to work hard. False. It's false. She has done a lot of hard work. Usne bahut mehnat ki thi iske liye. ठीक है आराध्य कुमारी क्या बात है बेटा अनम्यूट करो यस मैम मैंने भी आंसर देने के लिए अनम्यूट किया था म्यूट ही रखना ठीक है नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट व्हाट इज नेक्स्ट रीड द फॉलोइंग एक्सट्रैक्ट एंड आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन Whoever wishes. Okay, let me clear it first. मैं इनका क्या करूं व्हाइट बोर्ड पे लिखूं या इसी में कोशिश करती हूँ है ना आप समझदार हो लेट्स सी इफ आई एम एबल टू हैव द आंसर्स अदरवाइज अगर आप बोलो तो मैं इसको व्हाइट बोर्ड पे लिख दूं व्हाइट बोर्ड पे लिखो पहला क्या है हाँ बेटा लंबे आंसर्स तो लंबे हैं तो हम इसको व्हाइट बोर्ड पे लिखते हैं यहाँ पे नहीं चलेगा आंसर्स इसके थोड़े लंबे हो जाएंगे तो लेट मी हैव द व्हाइट बोर्ड तब तक मैं डिक्टेट करती हूँ लिखो दिस इज योर आई थिंक C6 ना This is C6. Yes, ma'am. The statement is, whoever wishes to swim in the channel has to fulfill two conditions. Number A, yahan pe. C6. This is C6. And write down the answer. नंबर वन ये एक आंसर है ठीक है ए स्टेटमेंट वन ऑफ राइट डाउन वन ऑफ अ मेंबर ऑफ English channel. Somebody is unmute. Radhya, mute kar lo beta. English channel association. Association is the speaker. One of the members of English Channel Association is the speaker of these lines. Full stop. Now number B. What are the two conditions? English Channel. The quantity of water. कंडीशंस क्या थे स्विमिंग इस इवेंट में पार्टिसिपेट करने का तो कंडीशंस थे लिखो इसको द टू कंडीशंस आर
not this one. The two conditions are, first one is the participant should be able to